मम्मा चाहिए पापा चाहिए साथ में? कैसा लगा पूर्विक आपको? कैसा लगा? चलो उतरो उतरो। इधर देखो, इधर आ जाओ। कैसा लगा? कैसा लगा? यस पूरी क्या कह रहे हो? चलो आप भी छोटे थे ना, आपके लिए भी लाते थे मैसी। हाँ बहुत छोटी है यार। तो ये रही आपकी, तो मैंने निकाल ली इतनी सारी। देखो ये 5, 7 ले लूँ सारी। चलो आ जाओ। उधर नहीं, उधर नहीं। क्या कह रहे हो? उधर नहीं है बच्चों के, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। इधर चलो तो, इधर है बेटा, उधर नहीं है। आपको कुछ दिखा जाता हूं बड़ों के। नहीं मैं तो ले लूँगा बाद में, पहले इधर आ जाओ आप। क्या कह रहे हो? चलो चलो चलो। बेटा ये तो बहुत बड़े बच्चों की है, तो 13, 14 ईयर के हैं। 4 ईयर की देखो, 4 ईयर वाली ये भी बड़ी है बेटा, बहुत ज़्यादा बड़ी है। तो तभी तो कह रहा हूँ। ये पकड़ो, ये रही आपकी। हैं? दिखाऊँ आपको? ये लो, ये पकड़ो, हाथ में पकड़ो एक बार। अब देखो कितनी बड़ी है। देख अब देख कितनी बड़ी है। ये तो बहुत बड़ी है, इसमें तो पूरा ही आ जाएगा, नेकर की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। इस पे क्या लिखा हुआ है? 9 ईयर। और यार ये तो बहुत बड़े, बहुत ज़्यादा बड़े बच्चे की है। तो पर मेरे हाथ गंदे नहीं हुए ना? नहीं नहीं गंदे नहीं हुए। चल आ जा, इधर आ जा। क्या है ये? बताओ। ये तो हैंकी है। हैंकी मतलब क्या होता है? देखो हैंकी मतलब क्या होता है। चलो ट्रेली क्या होता है? ट्रॉली, ट्रॉली होता है।
क्या कर रहा है? गाड़ी चला रहा हूँ। आ रही है मम्मा। चले आप तब तक। हाँ चलो ना। सब्सक्राइब और लाइक करना और